प्यारे बच्चों, नमस्कार। आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज बच्चों हम बात करेंगे जब हमारे बच्चों को सर्दी लग जाती है। तो सर्दी लग जाने की हालत में हम क्या करेंगे। अजवाइन सबके घर में होती है। अजवाइन का प्रयोग गैस के लिए भी हम उसका प्रयोग करते हैं, और खांसी बच्चे को हो गई या हमें हो गई तो हम उसका अजवाइन का पानी भी पी लेते हैं। लेकिन छोटे बच्चों की बात जब हम कर रहे हैं तो हम अजवाइन का प्रयोग बच्चे के बाहरी शरीर पर करेंगे। हमें बच्चे को मुंह से कुछ नहीं देना है, पानी नहीं उबालना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले बच्चों हम ये है हमारी टेबल स्पून, ठीक। हमने ये 4 चम्मच, देखिए अजवाइन भी आप देख लीजिए, मेथी और अजवाइन में आपको अंतर पता होना चाहिए। देखिए ये छोटी छोटी, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है, आपको पता लग जाता है कि अजवाइन है। तो बच्चों ये मैंने 4 चम्मच एक अजवाइन ली है, और इस अजवाइन की हमने एक छोटी सी पोटली बनाई है, क्योंकि हमें बच्चे की सिकाई करनी है। तो सिकाई करने के लिए हम ये देखिए आप इसका ना कई बार प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार पोटली बनाई और आपकी अजवाइन बेकार हो गई, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये बंद है। हमें सिर्फ इसकी पोटली बनाकर, ये देखिए अच्छे से टाइटली हमने इसको बांध लिया। हमारी अजवाइन की पोटली रेडी है, और आप देख रहे हैं ये गोलाई में है, और इससे एक भी अजवाइन का दाना बाहर नहीं गिर रहा। देख लीजिए अच्छे से टाइटली हमने बांध दी है। अगर हमने थोड़ी सी भी ये लूज कर दी तो हो सकता है अजवाइन इसमें से निकल जाए, लेकिन हमने इसको अच्छे से बांध लिया। देखिए ये तवा मैंने गरम कर लिया है। इस तवे पर इस पोटली को हम धीरे धीरे गरम करेंगे। पोटली है, अजवाइन 4 चम्मच है, तो थोड़ा समय भी लगेगा। इसको हमें गरम करना है, इस पोटली को। और जब हमारी ये पोटली गरम हो गई तो पहले हमको ये देखना है, हम अपनी स्किन पर लगाकर ये कंफर्म करेंगे कि ये ज़्यादा गर्म तो नहीं हो गई। अगर ज़्यादा गर्म है तो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, वेट करनी पड़ेगी, ताकि हमारा बच्चे की जो स्किन है बहुत सॉफ्ट होती है। तो उसकी स्किन का ध्यान रखते हुए हमें पहले अपने पे टच करना है, उसके बाद हमें बच्चों का ऊपर इसका प्रयोग करना है। तो उसका प्रयोग हम कैसे करेंगे, देखिए बच्चे को सर्दी लग गई, हम सभी जानते हैं, हम कहते हैं जी चेस्ट में कुछ हो गया है। तो उस सर्दी को निकालने के लिए हम बहुत धीमे धीमे रुकते हुए, और इस बात का आपने ध्यान रखा है तवे से आप दूर रहेंगे, वहां उस एरिया में आप नहीं रहेंगे। आप तसल्ली से एक तरफ बैठिए, बच्चे को गोद में लीजिए, और आप उसको बारी बारी से धीमे धीमे आप उसका प्रयोग करिए। तो आप खुद महसूस करेंगे कि वो जो हिस्सा है हल्का हल्का गर्म हो गया। देखिए बच्चों, मैं इसका प्रयोग कान के आसपास भी कर रही हूँ, क्योंकि हवा कानों से भी जाती है ठंडी, और हमारे बच्चे को ठंड लग गई। इसके लिए हमें बारी बारी से दोनों कानों के आसपास इस पोटली को धीमे धीमे बड़े प्यार से आप कान के पास सिकाई करें। और ये देखिए, कहते हैं ना बच्चे का गला खराब हो गया, तो इसका मतलब जो सर्दी है, जो बच्चे को कोल्ड हुआ है, उसका असर हमारे गले, छाती, हमारे कान और हमारी पीठ पर होता है। तो इसके लिए आप पीठ के लिए क्या करेंगे, आप 1 महीने से लेकर, और बड़े बच्चों पर भी हम इसका प्रयोग करते हैं, तो आप बच्चे को ऐसे गोदी में लेंगे, उसका जो बैक साइड है पीठ, धीमे धीमे वहाँ भी इसका प्रयोग करेंगे। और उसके बाद जब हमने ये अच्छे से कर लिया, बहुत समय, ऐसा नहीं है कि हम बहुत समय करेंगे, आप समझिएगा कि हार्डली, कि हमें जितना समय लग रहा है, आप मेरे को देख रहे हैं कि बहुत समय नहीं लग रहा है, तो आप
3 या 4 मिनट, मैक्सिमम 5 मिनट, इससे ज्यादा नहीं करना। इसको पूरे को कवर करना है हमें, चेस्ट, गला, कान और पीठ। तो एक के हिस्से में, एक पोर्शन में, एक भाग में हमारा 1 मिनट आता है, ठीक है। उस हिसाब से आप करेंगे और आप देखें, इसको आप दिन में 1 से 2 बार कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि हमारी पोटली ठंडी ना होने पाए। तो बीच बीच में क्योंकि पोटली है ठंडी हो जाएगी। तवा हमारा गर्म है, धीमी आंच पर तवा हमारा गर्म रहेगा। इसको हम, अगर आपने चेस्ट पे किया है, पोटली ठंडी हो गई, एक बार फिर कर लो। फिर आप कान पर आ गए, फिर आपने गर्म कर ली। फिर आप गले पर आ गए, फिर आप बैक पर आ गए, पीठ पर आ गए। तो आप इसको बराबर गर्म करते रहेंगे और इस बात का ध्यान रखेंगे कि वो बच्चे की स्किन के हिसाब से वो ठीक रहे, बच्चे को कहीं उसका नुकसान ना हो जाए। तो वो आपको ध्यान रखना है। और आप देखिए कि जब आप इस पोटली का, अजवाइन की पोटली ये काम करेगी कि ये जो मैं आपको बता रही हूँ, ये जो नुस्खा बता रही हूँ, हमारी नानी दादी से हमने सीखा है, उन्होंने हमको बताया है। उस समय तो उतने डॉक्टर हुआ नहीं करते थे, लेकिन घर में सब कुछ होता था। अजवाइन, सौंफ, हींग, जीरा, गरम मसाले, मेथी, सब कुछ होता था। तो उनके लिए वही डॉक्टर थे। तो उनसे हमने सीखा और उनसे सीखकर हम आपको बता रहे हैं, ताकि आप भी इसका लाभ उठाएं, अपने बच्चों की सर्दी दूर भगाएं और आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। बच्चा छींकने भी लगता है, बच्चे को ठंड लग जाती है तो माँ बड़ी घबरा जाती है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमारी पोटली डॉक्टर है और हमारे बच्चों को ठीक कर देगी। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आप इसका लाभ उठाएंगे, आप इसका प्रयोग करेंगे और आप खुश रहेंगे। अच्छा लगा आपसे बात करके, धन्यवाद। खुश रहो प्यारे बच्चों।